Everyone, welcome to my channel. Today we're going to play Farming Simulator 2023. Sorry, 22 to be more precisely into my PlayStation 5 console with the help of these controllers. This will do. Yeah, so this game is about managing a farming business. Farming business nu manage karan da ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਖੇਤ ਹੋਏਗਾ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਫਸਲ ਉਗਾਉਣੀ ਹੈ ਕੱਟਣੀ ਹੈ ਟਰਾਲੇ 'ਚ ਸੁੱਟਣੀ ਹੈ ਮੰਡੀ 'ਚ ਵੇਚ ਕੇ ਆਉਣੀ ਹੈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਖੜਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪਸ਼ੂ ਪਾਲਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਧੰਦਾ ਉਹ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਪਸ਼ਨਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਆਈ ਹੋਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਜੋ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਆਏਗੀ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪੁੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਮ ਸੌਰੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਫਰੈਂਡਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓਗੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ ਜੇ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਧੱਕਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਭਾਅ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਰਨਾ ਕੰਮ ਤਾਂ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਗੇਮ ਪਲੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਲੇਸਟੇਸ਼ਨ 5 ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਦੱਸਦਾ ਲਵਾਂਗਾ ਕਿ ਇਸ ਗੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਾ ਰਹਾਂਗਾ ਕੀ ਕੁਝ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦਾ ਰਹੇ ਸਾਰਾ ਕਿਉਂਕਿ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਪਲੇ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੇਮ ਕਿਉਂਕਿ ਆਈ ਲਾਈਕ ਹੈਕ ਐਂਡ ਸਲੈਸ਼ ਲਾਈਕ ਗੋਡ ਓਵਰ 1, 2, 3, 4 ਦੀਸ ਟਾਈਪ ਆਫ ਗੇਮਸ ਬਟ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਖੇਡ ਕੇ ਇਹ ਵੀ ਗੇਮ ਚਲੋ ਲੈਟਸ ਗੋ ਫਾਰਮਿੰਗ ਸਿਮੂਲੇਟਰ 2022 ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੀ ਕਰੀਅਰ ਮੋਡ ਹੈ ਮਲਟੀਪਲੇਅਰ ਮੋਡ ਹੈ ਆਪਾਂ ਕਰੀਅਰ ਮੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਨਿਊ ਗੇਮ ਸੇਵ ਨੂੰ ਸਲੋਟ ਦੇਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇਸੇ ਮੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੇ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸ ਗੇਮ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਮੋਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਅੰਤਰ ਹੈ ਐਂਡ 3 ਮੈਪ ਨੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਲਮ ਕ੍ਰੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਲੋਡਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਇਸ ਮੈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੇਮ ਪਲੇ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪੇਂਟਿੰਗ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਰ ਗੇਮ ਦੇ ਐਕਚੁਅਲ ਜਿਹੜੇ ਗ੍ਰਾਫਿਕਸ ਨੇ ਉਹ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੋਣਗੇ ਲੋਡਿੰਗ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ PS5 ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਲੋਡਿੰਗ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨੋਟ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਜੀ ਕਰੈਕਟਰ ਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨ ਸਕਰੀਨ ਓਕੇ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਈ ਛੇੜਛਾੜ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਪ੍ਰੀਸੈਟ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਪ੍ਰੀਲੋਡ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਕੇ ਗੇਮ ਪਲੇ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਓਕੇ ਜੀ ਇਹ ਵਾਲਾ ਫਾਰਮ ਹੈ ਮੇਰਾ ਐਂਡ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਘਰ ਹੈ ਜੀ ਪੱਖਾ ਲੱਗਿਆ ਪਿਆ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਗਰਮੀ ਦੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਘਰ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪਿਕਅਪ ਟਰੱਕ ਖੜਾ ਜੀ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਯੂਜ਼ ਹੈ ਸਮਾਨ ਢੋਣ ਵਾਸਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋ ਸਕੇਗਾ ਜ਼ਮੀਨ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 3 ਖੇਤ ਨੇ 1, 2, 3 ਇਹ ਸੀਲੋ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਣਕ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਫਸਲ ਦੀ ਵਾਢੀ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪਿਕਅਪ ਟਰੱਕ ਚਲਾ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਲਰ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇਹਦਾ ਐਂਡ ਇਹਦੇ ਕੰਟਰੋਲਸ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮੂਥ ਨੇ 3 ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਟਰੈਕਟਰ ਨੇ ਜੀ 1 ਹਾਰਵੈਸਟਰ ਹੈ ਇਹਦਾ ਆਪਾਂ ਹੈਡਰ ਨੂੰ ਅਟੈਚ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਡਰ ਅਟੈਚ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਜੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅਨਫੋਲਡ ਕਰਨਾ ਅਨਫੋਲਡ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਤੋਂ ਓਕੇ ਓਕੇ ਹੈ ਲਿਫਟ ਹੈਡਰ ਐਂਡ ਲੋਅਰ ਹੈਡਰ ਅਨਫੋਲਡ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੂੰ ਟਰਨ ਆਨ ਕਰਨਾ ਆਪਾਂ ਲਓ ਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਟਰਨ ਆਨ ਚਲੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਵਾਢੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਆਪਣੀ ਕਣਕ ਦੀ ਐਨੀਮੇਸ਼ਨ ਫਸਲ ਦੀ ਵਹੀਕਲਸ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮੂਥ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਪਿੱਛੇ ਤੂੜੀ ਦਾ ਫੁੱਲ ਗਾਹ ਪੈ ਰਿਹਾ ਚਲੋ ਇਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜੇ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਨਵਾਂ ਹਾਰਵੈਸਟਰ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸਦੀ ਸਪੀਡ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਲੋ ਹੈ ਇੰਨੀ ਘੱਟ ਸਪੀਡ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਖੇਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵਾਢੀ ਕਰਦੇ ਨੂੰ ਫਸਲ ਦੀ ਹਜੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ 1 ਲੱਖ ਯੂਰੋ ਹੈ ਜੀ ਇੰਨੇ ਕੁ ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੀ ਆਪਾਂ ਨਵਾਂ ਹਾਰਵੈਸਟਰ ਕਿੱਥੇ 4 ਲੱਖ ਤੋਂ ਜਾਂ 5 ਲੱਖ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇੰਨੇ ਕੁ ਪੈਸੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਡਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਲੱਗ ਕੋਸਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਐਂਡ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਪੇਅਰ ਪਾਰਟਸ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪਾਰਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਰਚੇਜ਼ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਕੋਸਟ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਏਗੀ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗ੍ਰਾਫਿਕ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਟੋਪ ਲਾਈਨਰ ਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਸ ਟਾਈਮ ਹਾਰਵੈਸਟਰ ਹੈ ਸਪੀਡ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਲੋ ਹੈ ਜੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਘੱਟ ਜਿਹੜਾ ਸਸਤਾ ਹੋਏਗਾ ਸਭ ਤੋਂ ਸਸਤਾ ਹੀ ਗੇਮ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਏਗੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਸਾ ਦੇ ਕੇ ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਦਿਮਾਗ ਥੋੜ੍ਹੀ ਖਰਾਬ ਕਰਨਾ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਾਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਖੇਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਟਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਫਸਲ ਦੀ ਅਤੇ ਪੰਛੀ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਚੋਗਾ ਚੁਗਣ ਆਪਣਾ ਜੋ ਵੀ ਕਰਨ ਇਹ ਤਾਂ ਗੰਡੋਏ ਲੱਭਦੇ ਹੋਣੇ ਆ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫਸਲ ਕੱਟੇਗੀ ਕੀੜੇ ਕੂੜੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਚਲੋ ਪਾਰਟੀ ਕਰੀਏ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਲੋਅ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵਾਢੀ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਪਰ
मतलब जो ग्राफिक्स ने है वो काफ़ी ज़्यादा सोहने ने एंड मतलब मन लग रहा जी, पूरा मन लग रहा जी एनीमेशन है। देखो जिदा हूँ कणक आप कट रहे हैं हैडर के पिछों की हो गए कि प्रोसैस हो के पिछे स्टोरेज के जा रही है देखने मिल रहा। मैं थोड़ा जहाँ नेड़े करके नेड़े हो नहीं रहा। ओके मैं इतने फास्ट फॉरवर्ड कर देना जी इन क्योंकि ये ज़्यादा देखने बहुत ज़्यादा बोरिंग भी लग रहा क्योंकि इस तो रात होने तो पहला पहला यह फसल आप कट के तैयार करके अपनी ट्राले के सुटनी है जो आप इन बेच के आना जी या फिर आप इदा करा कि सीलो के स्टोर कर देवे क्योंकि ये जिते तक मैं पता है कि यदा टाइम होंगे किसी भी फसल में बेचण का समा होंगे जदों वो मंग ज़्यादा वादी है उस हिसाब के नाल अलग अलग शॉप वाले अलग अलग रेट अपना रखते हैं जी फसलों का। तो उस समय जेकर आप मतलब कट्ठी की हुई काफ़ी ज़्यादा मात्रा के की हुई जी फसल कट्ठी उन्होंने आप बेचते हैं तो उस समय आप प्रॉफिट ज़्यादा होएगा ये नालों कि आप मतलब हर बार कट के फसल आप बेची जाएगी नाल दी नाल ना प्रॉफिट आने के चांस बहुत ज़्यादा घट ने क्योंकि उन्होंने लगे लगाए रेट आप दे देने हैं पर जो जिमें आप नहीं बेचेंगे काफ़ी समय तक आप फसल नहीं बेच रहे हैं तो फिर उस हिसाब के मंग वधेगी जी मार्केट के अपनी उस फसल की खास एक फसल की मंग वधेगी जी आप नहीं बेचेंगे जिन्होंने आप स्टोर करके रखी जावे तो उस दे बाद आप थोड़े जे प्राइस हाई रेट पर आपने तो लै लेंगे ये सानू ही फायदा होएगा क्योंकि जी मशीनरी है इस गेम के बहुत ज़्यादा महंगी है देखने बहुत ज़्यादा महंगी मशीनरी है क्योंकि ये जिनी मेरे ख्याल जिनी आप फसल हूँ वढ़ रहे हैं ये मेरे ख्याल हद 4000 यूरो या 4500 यूरो आई थिंक इन्नी को ही बिकेगी। इनू उगा बहुत ज़्यादा समा लगता पहला जिमें हूँ खेत है इनू पहला कल्टीवेट करना पैना उसके बाद ये आपू तवियां फेरनिया पैनिया है ठीक है जी उसके बाद आप बिजाई करनी पैनी है उसके बाद वेट करना पैना काफ़ी ज़्यादा वेट समा बहुत लेंदी है जी फसल उगन ये 3-4 स्टेजा होंगे फसल उगन दिया पहला छोटे छोटे पौधे हो गए उसके बाद थोड़े जे वे हो जाएंगे फिर वे हो जाएंगे आई थिंक तुम समझ ही होगा कि मैं की कहना चाह रहा है ना। तो काफ़ी ज़्यादा समा लग जाता है जे अपने को 2-3 खेत स्टार्टिंग के इन्होंने गेम वाले ने सानू दिते पे ने भी इदा भी नहीं है कि आप एक खेत के चलो फसल उगाती हूँ बैठे बस देखी जाओ उन्होंने ये भी बहुत ज़्यादा मतलब टेंशन वाली गल हो जाती है फिर पता प्ले की करूँगा जो कुछ है ही नहीं प्ले कर 3 खेत है ने मतलब ये जिम्मे आप हम फसल की कटाई कर रहे हैं आप दूजे खेत जाके उधर आप कल्टीवेट उन्होंने कर सकते हैं उन्ने समय के जोड़ा तीजा खेत वो बिजाई कर सकते एक तरह का साइकल जहाँ बनया पे जो साइकल के हिसाब से जो आप चलते रहेंगे तो गेम सूँ बोरिंग भी इन्नी ज़्यादा फील नहीं होएगी। आप थले देख सकते हैं 4000 कुछ यूनिट है मैं पता नहीं है कि यूनिट है आई डोंट नो लीटर के हिसाब होंगे इन्हों का शायद आई थिंक हजे अद्धा भी अपने हारवेस्ट अद्धा भी नहीं भरया मतलब सारे खेत की जी आप फसल है वो कट चुके हैं अपना हारवेस्टर हजे हाफ फुल होया हाफ भी नहीं होया मतलब 48% कुछ भी नहीं हैगी मतलब ये की मतलब काफ़ी ज़्यादा मेहनत मंगती है जी गेम स्टार्टिंग के मेहनत है हरे गेम मंगती होगी जो अपने को इक्यूपमेंट हो गए अपग्रेड आप इन कर लिया ट्रैक्टर ट्रालियाँ जो भी जिन्ना भी अपना समान है अपग्रेड करना मेन मुद्दा है इस गेम के अपना बिजनेस तोड़ना अलग गल है। मैं थोड़ा जहा पढ़िया सी इंटरनेट पर भी ये आप फैक्टरीज भी आप लगा सकते हैं अपन उत्थे आप रॉ मटीरियल है जोड़ा उन्होंने आप डिलीवर करना होंगे उसके बाद अपने मटीरियल के नाल प्रोडक्ट बना के बेचते हैं वो मुनाफा ज़्यादा होंगे पर बाद दल्ला अजे तो मैं कोई इस तरह के आसार लगते नहीं हूँ। हाँ फसल के खेत के फसल सारी कट दी आप हूँ इनू ट्रैली के सुटना है। ओके पहला ट्रैली का ढक्कन लग्या पैसे उपर ओके कवर कराया हुआ इसे कवर करने की क्या जरूरत है इतने मतलब मौसम तो साफ है इन्ना फिर भी मिट्टी कट्टना पै जाए मिट्टी कट्टा की पैना प्रोसैसिंग तो हो ही जानी इन्हों की है ना। चलो जो भी है आप हूँ ट्रैली के कणक अपनी सुट ली ट्रैली भी नहीं भरी यार पूरी एडा वा खेत कट्टा मेरे तो इन्होंने 10 ट्रैली एक ट्रैला कणक भी नहीं निकलिया 10 यार हद हो गई इन्ना मतलब ज़्यादा घाटे दसो जो इन्होंने पक्का ज कोई इन्होंने फर्टिलाइजर वगैरह कुछ नहीं पाया खेत के बस मैं इं मिल गया खेत पता नहीं कद की फसल खड़ी उरे इस फसल में हूँ आप करिए वेच के आईए या फिर वेचण मैं लगता नहीं भी कोई चांस है हजे मेरा मन कर नहीं रहा वेचण का हजे फसल क्योंकि इन्नी अद्धा ट्रैली कणक इनू कितने इन्नी दूर वेचण जाऊँगा उस तो बाद मैं की मुनाफा होगा प्रॉफिट होगा इस तो चंगा आप इस ट्रैक्टर सिलेक्ट करते हैं ये पिछे लगा पिया कल्टीवेटर पहला अगे लोड अटैच किया एंड मैं इन थोड़ा जहा करके रखदा हो रहा सैटिंग आई थिंक ओके जी
लोअर करो जी इन्हें। इस खेत में आपां कल्टीवेट करन नूं काफ़ी ज़्यादा समा लग जाना कि मैं इदा जां तां आपां इदा करदे हां कि इस खेत नूं कल्टीवेट आपां वर्कर भी हायर कर सकते हैं इस गेम दे विच। जिद्दां आपां कई कोई काम कर रहे हैं है ना, एक टाइम पर आपां इन्ने ज़्यादा काम नहीं कर सकते। इस गेम नूं खेलण दा मज़ा फ्रेंड्स दे नाल भी ज़्यादा होएगा, पर ऑनलाइन जां मेरा कोई फ्रेंड तां है नहीं जिहड़ा खेलदा होएगा, इहनूं प्ले करदा होएगा कौन, जां मैं किसी नूं इन्ने जाणदा है नहीं, साडे किसे कोल है नहीं PS5 होर किसी को। चलो ठीक है, इतने आप वर्कर हायर कर लें, वो खेत के काम करता रहेगा तो वह सारा कल्टीवेट कर देगा, क्योंकि इन्ने ज़्यादा गेड़े लगाने भी बहुत ज़्यादा औखे ने, बोरिंग जहा हो जाता काम। फसल कट्टन का तो चलो एक तरह ना रिवार्डिंग होंगे भी, सू रिवार्ड मिल रहा कोई, वो थोड़ा जहा मन में तसली भी होंगी भी हाँ कुछ आप कर रहे हैं चीज़, पर यह काम मैं बहुत ज़्यादा बोरिंग लगता कल्टीवेट वाला। ये मैं कोशिश करता कि मैं हूँ वर्कर में ये काम सौंप देना, उन्हें थोड़े बहुत पैसे ले जाने हैं, हद 150 यूरो ले लेगा या फिर 200 यूरो ले लेगा, पर काम कर देगा अपना टाइम के नाल, इहदी काम की टेंशन लैण दी लोड़ नहीं। ग्राफिक मतलब जो एनीमेशन है कल्टीवेटर की वह भी देखो कितनी ज़्यादा समूथ लग रही है। ये कणक नूं हुण मैं मेरा मन बिल्कुल नहीं कर रहा है जी वेचण दा, मैं देखदा थोड़ा जिहा ऑप्शन नहीं छड्डो इहनूं कवर करके आपां इहनूं मैं कहना सीलो दे विच ही सुट दिंदे आ, बाद दे विच आपां नैक्सट प्ले थ्रू दे विच ते उदों ही आपां इहनूं वेच के आवांगे। कल्टीवेट कर दित्ता उहने खेत अपना, उस तो बाद हुण आपां इहनूं सीलो दे विच सुट दिंदे आ सारी फसल नूं, ये सेव हो जाएगी। ये सीलो के भी इन्ना वधिया हिसाब है कि देखो भावें कणक है जो मर्जी है किसी भी प्रकार की फसल है आप सीट सकते हैं, इन्हें आपे सोर्ट आउट करके इन्हें आपे अलग अलग चैंबर बने पे ने उन्होंने स्टोर कर देनी है। गेम के होंगे इदा का रियल कितने आई थिंक मैं तो कद ना सुनया ना देखा। चलो इन्नी की गेम अपनी प्ले हो रही है जी, हूँ आप नैक्सट प्ले थ्रू करा, जे थोड़ा ये वीडियो वधिया लगी ठीक है जी, तुम इस वीडियो में लाइक करो, साढ़े चैनल में सबसक्राइब करो, उही तो पहला भी दसिया मैं उही सारा कुछ कर दो बस जो जे थोड़ा लग्या ठीक ठीक है जी। मतलब गेम हैगी है, काफ़ी पोटेंशियल हैगा इस गेम के प्ले कर। चलो जी आप फिर मिलेंगे नैक्सट गेम प्ले के, उन्नी देर तक हैव अ नाइस डे।